अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू गोट वाला एंटरटेनमेंट। ये वीडियो लेके आया हूँ आई गोट फार्म महापोली भिवंडी से। और माशाल्लाह इसमें मक्की चीना बकरा देख रहे हैं। फ़िलहाल ये 8 दांत में है, 70 केजी प्लस इसका वेट है, फुल वैक्सीनेटेड है। अफजल भाई का आस्किंग प्राइस है 480 रुपया किलो, 480 पर केजी। सो फ्रेंड, जो कोई भी लेने में इंटरेस्टेड है अफजल भाई को कॉल कर लीजिए। भाई का नंबर नीचे डिटेल्स में दिया हुआ है। और दोस्तों, ऐसी वीडियो अपडेट्स के लिए मेरे साथ बने रहिए और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़।